अस्सलाम वालेकुम तो भाई इस वक्त रात के तकरीबन 11 बजे है और हम लोग जो यहाँ से गुज़र रहे हैं तो हमारा भाई माहौल वही कराची वाला है यहाँ पे देख लीजिएगा बिल्कुल सन्नाटा है गांव में और ये कब्रिस्तान से हम लोग गुज़र रहे हैं इस तरफ में लोग नहीं आते गाँव वाले ख़ुद भी लेकिन हम आज गुजर रहे हैं देखते हैं कि हमारे किस किस चीज़ से सामना होता है तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा तो देखते हैं भाई हम लोग यहाँ पे थोड़ी से मौज मस्ती करते हुए जाते हैं और देखते हैं कि क्या हालात होते हैं आगे अल्लाह खैर करेगा ऐसे कोई टेंशन वाली बात नहीं है तो अच्छा चलो मैं आगे जाता हूँ और ये देख देख लीजिएगा आप लोग साथ, साथ में क्या होता है मैं आगे जा रहा हूँ आप लोग साथ में देखते रहिए तो नज़र जमाइया रखिएगा क्योंकि ख़तरा हो भी सकता है और ख़तरा हो भी नहीं सकता तो नज़र जमाइया रखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक कर लीजिएगा ठीक है साथ में गुजरते हैं यहाँ से थोड़ा एकदम सन्नाटे वाला माहौल है और कहीं कहीं कुत्तों की आवाज़ें आ रही है और रोड पे सिर्फ हमारे पैरों के चाप ही आप लोगों को सुनाई दे रही होगी तो साथ साथ में वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा जो होगा आप लोगों के सामने होगा तो भाई कमज़ोर दिल वाले हैं तो भाई बिल्कुल ना रहे आगे अंधेरा भी है लाइट भी हमें अपने ऑन करनी पड़ेगी यहाँ तक तो खैर एक गाड़ी गुज़र रही है आप लोग देख लीजिएगा कि गाड़ी यहाँ से गुज़र चुकी है अभी तक बिल्कुल अंधेरा और सन्नाटा है ग्यारह बजे हैं और हमारे कराची में अगर इस तरीके से ग्यारह बजे होता है ग्यारह बजे क्या चार बजे भी इसी तरीके से खामोशी नहीं होती और हम लोग बोर हो जाते हैं जब ईशा के खाना माना खाकर कर या आठ बजे या नौ बजे के बाद हम लोग कहते हैं कि यार चलो बाहर निकलते हैं थोड़ा सा घूम फिर लेते हैं तो मैं तो यही करता हूँ कि बस खाना माना ईशा के खाने के बाद और फिर थोड़ा सा बाहर निकल लेता हूँ ये ग्यारह बजे हमारा तो टाइम वही बारह साढ़े बारह एक बजे तक बाहर हम ऐसे घूमते थे अपने इलाके में तो ये देख लीजिएगा आप लोग के सामने बिल्कुल सुनसान है और आगे जाते हैं देखते हैं आप लोग के सामने कई कई गाड़ी वाले जो ज़रूरी काम से होते हैं वही निकल आते हैं असल में यहाँ पे मसला क्या है कि मैं आपको पिछले आगे जो आने वाली वीडियोज़ है रूटीन के वो उसमें भी आपको बताऊँगा यहाँ पर जो लोग हैं वो सुबह सवेरे तकरीबन चार चार बजे साढ़े चार बजे या इस तरीके से पाँच बजे उठ जाते हैं और जो उनके काम होते तो वगैरह होते हैं ज़्यादातर अक्सर यहाँ पे जो लोग होते हैं वो गाड़ी चलाते हैं जिस तरीके से यहाँ पे रोड पे जो गाड़ियाँ चलती हैं लोकल तो वही चलाते हैं तो उसके लिए सुबह सवेरे उठने पड़ता है क्योंकि अगर किसी को आ, मिसाल के तौर पे स्वाद से बाहर जाना है तो सुबह जल्दी जल्दी उठना पड़ता है तो उस हिसाब से लोग जाते आते जाते रहे तो भाई वीडियो में सामने बिल्कुल नज़रें जमाए रखिएगा क्योंकि खतरा हो भी सकता है और ख़तरा हो भी नहीं सकता तो अगर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई लाइक सब्सक्राइब लाजमी कर देना तो वही मैं बता रहा था कि भाई ये अक्सर ज़्यादातर गाड़ियों वाले होते हैं गाड़ियाँ चलाते हैं तो सुबह उनको जल्दी उठना पड़ता है और बाकी जो दूसरे लोग हैं तो यहाँ पे खेती बाड़ी का काम हो गया या इसी तरीके से जो मज़दूर सीमट वाले मज़दूरी करते हैं ज़्यादातर तो दूर दूर से आप लोगों को कुत्ते की आवाज़ सुनाई दे रही होगी और अगर सामने से कुत्ता आ गया तो हमें भागना पड़ेगा बहुत ही ज़्यादा तेज़ तो अक्सर जो वो होते हैं जो मज़दूर वगैरह होते हैं सिमट वग़ैरह की खेती वगैरह करते हैं तो वो भी कोशिश करते हैं कि छः बजे या साढ़े छः बजे घर से निकल जाए छः साढ़े छः बजे वो उठता नहीं है छः साढ़े छः बजे वो जहाँ पे काम करते हैं वहाँ पे पहुँचे हुए होते हैं क्योंकि रात से ही उन लोगों की बुकिंग वगैरह हो हो जाती है तो रात से ही वो बुक होते हैं तो रात से ही वो लोग बुक होते हैं तो सुबह साढ़े छः बजे या छः बजे जिस जगह पर उन लोगों ने काम करना होता है वहाँ पर पहुँच जाते हैं फिर तकरीबन जो वो लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं तो अपना काम वगैरह स्टार्ट कर लेते हैं फिर दस बजे उनका नाश्ता होता है और 10 बजे के बाद फिर एक बजे के करीब उनकी लंच ब्रेक होता है और लंच ब्रेक जो वो करते हैं तो उसके बाद फिर क्या होता है कि तकरीबन चार बजे तक या पाँच बजे तक असर को उनका काम ख़त्म हो चुका होता है तो वो फिर इजीली अपने घर जो है बिल्कुल रोशनी में चार बजे या पाँच बजे के करीब करीब आ ही जाते हैं पहुंच जाते हैं तो ये अपडेट मैं आपको दे रहा हूँ आगे आप लोग सामने हैं सारे सब कुछ सूरत तो देखते रहिएगा नज़रें जमाइया रखिएगा आप लोगों के सामने तो ये हमारे देख लीजिएगा भांझे भी है यहाँ पे तो वो भी जा रहे उसको मैं भी लेकर आ रहा हूँ कैमरे पे तो किसी किसी जगह पे लाइटिंग है और किसी किसी जगह पे लाइटिंग नहीं लेकिन ये अच्छी बात है यार कि किसी किसी जगह पे लाइटिंग है और अच्छी लाइटिंग है वरना बिल्कुल अंधेरा होता और आप लोगों को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा होता ये सारी सूरत हाल आप लोगों के सामने और शायद अगर ये लाइटें नहीं होती तो हम लोग भी इस रास्ते में आना आ, इस रास्ते से आना हमारे लिए सफर नामुमकिन होता और ये देख लीजिएगा एक दुकान दुकानी भी हुई भी, है भी, बहुत टाइम बाद आप लोगों को देखने को मिली तो आगे ऐसा रास्ता होता देख लीजिएगा यहाँ पर लाइट नहीं है तो बिल्कुल भी आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा नज़रें बिल्कुल सामने जमाए रखिएगा आगे पीछे नहीं देखिएगा बिल्कुल <laughs> सामने जमाए रखिएगा क्योंकि जो भी होगा वो इस कैमरे के सामने होगा हम लोग जान से मज़ाक तो बहुत करते हैं लेकिन कुछ ऐसे होते हैं कि फिर बाद में देखना पड़ता है इसको तो यहाँ पे देख लीजिएगा यहाँ पे अंधेरा है यहाँ पे मैं अपनी मोबाइल का लाइट ऑन कर देता हूँ आप लोगों का अंदाज़ा होगा ये देख लीजिएगा अपनी मोबाइल का जो तो लाइट है वो मैंने ऑन किया तो यहाँ से ये यह वाले मनाजिर हैं आप लोगों के सामने और जाते हैं आगे थोड़े ही रास्ते रह गया घर के करीब पहुँचते पहुँचते तो वो भी आपको दिखाते हैं ठीक है बाकी सैलाब की यार बहुत ज़्यादा वीडियोस वगैरह मैंने अपलोड करके चैनल पे लगा भी दिए हैं वो आप लोगों ने लाजमी देखना है कि किस तरीके से भाई यहाँ पे यहाँ पर अलमदिल्ला जो है ना ठीक है हालात शुरुआत में जो जिस तरीके से कुछ हुआ था वो कुछ देर के लिए हुआ था और जो तबाही थी वो आई और गुजर गई लेकिन जो अंदरूनी सिन के जो इलाके हैं ना मैं थोड़ा सा लाइट लगा देता हूँ यार आप लोगों को बिल्कुल कुछ दिखाई नहीं पे रहा होगा ये देख लीजिए आवाज़ आपने सुना आवाज़ सुना और ये हमारी वाली गाड़ी जो कराची से यहाँ आई है इसकी वीडियो भी आप लोगों को मुकम्मल मिलेगी कि किस तरीके से कराची से लेकर स्वाद तक पहुँची है और यह कराची की गाड़ी अलहमदिल्ला सोज की फ्रेंड से भी मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी शॉर्ट वीडियो मैंने बनाई है बड़ी वाली वीडियो मेरे पास पड़ी हुई है एडिट करना पड़ेगा वो आपको इन बहुत जल्द देखने को मिलेगी यहाँ पर देखना पड़ेगा खामोशी चाहिए हुई है एक आवाज़ सुनाई दी यहाँ पे थोड़ी सी आवाज़ हमने को नहीं सुनी बिल्कुल यहाँ पे स्ट्रेट और हम लोग बहुत ज़्यादा तेज़ भागे जल्दी में हमने जो ना है ना कैमरा बंद कर दिया मेरा हाथ लग गया और बहुत ही तेज़ हमें भी ये पिछले वाले गली में दौड़ना पड़ा बहुत ही ज़्यादा इसके बाद अभी याद हो गया ना तो अब ऐसी वीडियो नहीं बनाएंगे बिल्कुल भी या हमारे तो पसीने चोट गए मैं आपको दिखा नहीं सकता शक्ल बे शख्त सर्दी के मौसम में भी हमसे पसीना फैले घर पर जाके आपको दिखाता हूँ कि हम पसीने में वो तकरीबन एक मिनट का दौड़ लगाया उस गली के ख़त्म होने में लेकिन यार बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को कहा था मैंने कि भाई ख़तरा हो भी सकता है और हो भी नहीं सकता तो ये सारी सोत हाल थी आप लोगों ने देख ली तो भाई शेयर करो और रात के टाइम पे बाहर नहीं निकलो ये सब कमरा हमेशा याद रखो कि रात रात के, के टाइम पे इस अंधेरे में आप लोगों को क्या काम है कि बाहर निकल रहे हो अगर इसी तरीके से बाहर निकलते रहोगे ना इस अंधेरे में तो इसी तरीके से डरते रहोगे तो जितने भी बच्चे कोई बच्चों को ये वीडियो सुनाओ कि भाई रात के, के टाइम पर निकलोगे तो ये होगा आप लोगों के साथ बाकी घर में चलते हैं यार बहुत थक है